गाइस आप लोग के लाए हूँ सामने एक एयर पिस्टल जो कि NP60 है और इसका ब्रांड है फ्री होल। तो कैसे लोड करता हूँ, कैसे काम करते हैं बताता हूँ। इसको गन को जो पिस्टल को ऐसे हाथ में टाइट से पकड़ना है, फिर ये फुल ताकत लगा के इसे डाउन करना है। फिर अभी पिस्टल ले पैलेस का 2 भाग है, एक होल दूसरा फ्लैट इसमें जाएगा, होलो आउटसाइड रहेगा और एक फिर इसको धक्के से लॉक करना है। अब ये है इसका साइलेंसर को लगा के इस फिर अब हिट करते हैं इनको। तो दिखा देता हूँ आप लोग को।